हेलो दोस्तों, देखो ब्रेड रोल बन रहे हैं। ब्रेड रोल करके उनको मैश किया जा रहा है। हरी मिर्च प्याज डाल दी गई है। नमक मिर्च मसाला सब डाला जा रहा है इसके अंदर। ये मिक्स कर लिया इसको। अब इसके गोले गोले बनाए जाएंगे दोस्तों। ब्रेड को वो करा जाएगा, पानी में भिगोया जाएगा। पानी निकाला जाएगा दोस्तों। अब इसके अंदर बंद कर दिए जाएंगे। उठ उठ के रातों को भी